आज हम बात करेंगे एक बहुत ही पॉपुलर दवा के बारे में, अस्ताकाइंड सिरप। MRP 103 रुपये। मैनकाइंड के द्वारा इसको बनाया जाता है। अगर आपको खांसी, सीने में जकड़न, सांस लेने में दिक्कत या अस्थमा की समस्या है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अस्ताकाइंड सूखी और बलगम वाली खांसी में इसका यूज करते हैं। इसका डोज जो है सुबह शाम 10 ml डॉक्टर की सलाह पर ही लेते हैं। बहुत ही बेहतरीन सिरप है।